देखें और ज़बरदस्त सब्ज़ा जंगल और यहाँ पे बांदर भी हैं और चेयर लिफ्ट जो है ये ख़राब है, किसी वजह से रुकी हुई है, उस टाइम नहीं चल रही थी। रश भी इतना नहीं है क्योंकि हम लोग सोमवार वाले दिन गए थे तो दफ्तर खुल जाते हैं। जुमा, हफ्ता और इतवार 3 दिन इसमें बहुत रश होता है। तो हम फिर पैदल गए ऊपर, जहाँ यहाँ नीचे से ऊपर लिफ्ट जाती है, तो लिफ्ट ख़राब होने की वजह से फिर हम पैदल ऊपर गए, ऊपर व्यू देखे। ये दरमियान का हिस्सा है, माशाल्लाह बहुत प्यारा मंजर है। बादल भी नीचे आए हुए हैं, बारिश वक्त